फवाहिश

वाजिबुल हमारे आज के जुमतुल मुबारक के खुतबा कावान त रजी आनमायी का हया के मुताक एक मिसाली किरदार या हया का इस्लाम में इम्तियाजी मुकाम इसी ओान से मुतालिक चंद बातें आप हजरात से गोश करनी है दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे हक और सच कहने की और हम सबको उसके मुताबिक अमल की तोहफीक अदा फरमाए हया की जो शरी तारीफ है जिसे इमाम इबन हाजर अस्कलानी रहमोल्ला ने जिक्र फरमाया वो ये है कि हया इंसान के अंदर एक ऐसे वस्त को कहते हैं जो उसे बुराई का इज्तनाब करने से रोके और किसी गुनाह से और किसी हकदार का हक अदा करने पे हक अदा करने पे मजबूर करे और गुनाह से रोके ये एक ऐसा वस्फ़ है जो इंसान के अंदर हो तो उसे हया कहते हैं अल्लाह ताला ने तुरान करीम में हया के मुतालिक अपने हवाले से भी जिक्र फरमाया कि मसलम माबाउज़ा हक बात कहनी हो समझानी हो तो अल्लाह ताला छोटी से छोटी मख़लूक की मिसाल भी देने में हयात नहीं करते और सही अदीस में भी इस बात का कई मकाम पे जिक्र आया कि अल्लाह के हबीब इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ताला फरमाते हैं कि जब कोई इंसान अल्लाह के आगे हाथ फैलाता है तो अल्लाह ताला को उसका हाथ खाली लौटाने में हया आती है तो अल्लाह ताला भी हया फरमाते हैं। एक हदीस में आया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं अन्नी लास्ता ही मैंने आप मैं उस अपने बंदे से जो उम्र में ज्यादा हो बूढ़ा हो तो वो उसकी सफेद रीश हो वो बूढ़ा हो सफेद दाढ़ी हो फर मैं उससे अजाब और सजा देने में भी मुझे हया आती तो रबालमीन अपनी मखलूक का हया करते इसीलिए उलमा ने लिखा कि इंसान को हया करनी है जिस तरह इंसानों से उसे हया करनी है उसे अल्लाह से भी हया करनी है अल्लाह के फरिशों से भी हया करनी अमूमा जब हमारे जहन में ये बात आती है हया की तो हम कहते हैं हम बंदों से हया करनी लेकिन बंदे को हया करनी है अपने रब से भी उन फरिश्तों से भी उसे हया करनी है जो किरामन मन कातबीन है और उसके दाए बाएं उसके नामा अमाल के राइटर हैं कुरानी करीम में हया के मुतालिक बहुत सारे मकामा पे जिक्र आया वक्त मुख्तर है सबकी का जिक्र करना यहां मुश्किल होगा अल्लाह तसे मर्दों का और ऐसी औरतों का जिक्र फरमाया पुरानी करीम में जिन्होंने हया की उमदा मिसालें कायम की अगर हम हजरत मूसा सलाम के वाक्य को पढ़े सारी तफसील को तो एक मौका ऐसा आता है जहां एक खातन का इतना बड़ा रोल है जिसने मूसा की जिंदगी को बदल दिया और वो ये था कि हजरत मूसा जब मिस्र से निकले और मदीन की तरफ गए बेहबान इलाके में है कोई जानने वाला नहीं कोई पहचान नहीं कोई जरिया नहीं है कोई वसायल नहीं है कोई सहारा नहीं है तो ऐसे में देखा एक कुएं पे पहुंचे वहां पे कुछ लोग अपने जानवरों को पानी पे ला रहे हैं और दूर देखा साइड पे कुछ नौजवान बच्चियां हैं लड़कियां हैं वो बैठी हुई हैं अलग होके तो आपने उनसे पूछा कि माँ खत भूको माँ तुम यहां क्या कर रही हो क्यों साइड पे होके बैठी हो तो उन्होंने कहा लानस की हतुष देर आओ हम उस वक्त तक अपने जानवरों को पानी नहीं पिलाएंगी जब तक कि ये चरवाहे जो हैं ये बाकी जो बकरियों के रेवड़ों वाले हैं ये पिला के फ्री न हो जाए तो फिर पूछा होगा कि तुम्हारे घर में कोई नौजवान नहीं है कोई भाई तुम्हारा या कोई अजीज जो इस काम के लिए आए तो उन्होंने आगे से ये कहा था कि वह अबू ना शेख उन कबीर हमारे वालिद जो है वो बूढ़े हैं तो आपने उनकी हेल्प की और फसा लुमा उनके जानवरों को पानी पिलाया खुद मेहनत करके फिर में बैठे अल्लाह से दुआ की तो ये सारी जब बात हुई वो बच्चियां घर गई वाले ने पूछा होगा आज जल्दी क्यों आई कैसे आई बात तो होती है तो उन्होंने इस नौजवान का जो कि हजरत मुसार इसराफ है जिक्र किया तो कुरने करीम ने उस जब हजरत शेयर ने फरमाया कि जाके उस नौजवान को बुला के लाओ तो उस खातून के आने की मंजर किसी अल्लाह ने कुरानी करीब में बयान की कि फजा तो अहदा हम तमशी आलसते उन दो बच्चियों में से एक जो है मूसा के पास आई और उसके आने और चलने की कैफियत की तारीफ मेरा अल्लाह बयान करता है कि तमशी आलस्तिया वो हया के साथ चलती हुई आई मजबूरी थी उसे वाले का हुक्म पूरा करना था और कोई था नहीं घर से उसे निकलना पड़ा लेकिन वो निकली इस अंदाज में कि रब्बुल को उसकी हया का जो अंदाज था वो इंतहाई पसंद आया और रहती दुनिया तक जब तक ये कलाम पढ़ा जाएगा लोग उसकी हया के किरदार की तारीफ करते रहेंगे फिर हजरत मरियम है अल्लाह ताला ने उनका जिक्र व मरियम अब नहा मेरे हबीब अपनी इस किताब में उस मरियम का भी जिक्र कीजिए मरियम बिनते इमरान का पर जिसने अपनी अल्लाज की बहुत अच्छे अंदाज में हिफाजत की और जब अल्लाह का हुक्म पूरा होने के लिए उन्हें यह बताया गया कि अल्लाह आपको एक औलाद देगा बगैर शोहर के अल्लाह आपको औलाद देना चाहता है तो उस वक्त भी उन्होंने कहा था अन्ना यकोन वल धुन वलम ससमी बचर आप दावा देखें उनका ये उनका दावा है कि मुझे औलाद हो कैसे सकती है कि मुझे तो तक किसी अजनबी मर्द ने छुआ ही नहीं ये ईमान की एक आला सतह है जहां पे ये खातून खड़ी हैं ये दावा करना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं कि वो ये कहे कि मुझे आज तक किसी अजनबी ने छुआ नहीं ये है वो हया और एक उस खातून का अल्लाह ताला ने जिक्र किया जो फिराउन के दरबार में है और अल्लाह ताला ने उसकी उस इस्तकामत को मिसाल के तौर पर जिक्र फरमाया कि उसने भी अल्लाह से कहा था अल्लाह मुझे जन्नत में महल चाहिए ये फिरौन वाले महल मुझे दरकार नहीं है मिन अल्लाह मुझे इस फिरौन और इसके दामों से निजात दे जालमो से मुझे निजात दे कितनी मजबूत खातून थी इसकी हयात इतनी अला दर्जे की थी तो अल्लाह तिक्र फरमाया अगर हम देखें इससे भी पीछे चले जाएं तो आदम और हवा का जो वाक है वहां भी जब ने का फल खाने से ने मना किया था और जैसे उन्होंने फल खाया तो बदतला हुआतम तो सजा के तौर पर या जो भी था उनका सदर जो है वो जाहिर हो गया और तफिका फान इमाम जन्ना वो फौरन जो है अपने सतर को छुपाने के लिए जन्नत के दरों के जो पत्ते थे उनको उठाया और अपना सतर छुपायानी इंसानी में अल्लाह ने वस्त्र को जो है ना वो डाला हुआ हया के वस्त्र अभी वो इंसान दुनिया में नहीं आए जन्नत की वहां की बात है लेकिन वहां भी जब सतर खुला तो उनको ये सब उन्होंने देर नहीं लगाई उसको छुपाने में मालूम हुआ कि जो बाया इंसान होगा वो कभी भी अपने सतर को खुला नहीं छोड़ेगा उसे हया आएगी इस बात से सामी ने इसलिए अल्लाह ताला ने तुरानी करीम में वो कवानीन बयान फरमाए जो इंसान की हया की हिफाजत करते हैं और उन लोगों को अल्लाह ताला ने सख्त सजाओं की वही सुनाई जो बेहयाई को आम करते हैं और हया को चैलेंज करते हैं जो हया के खिलाफ निकलते हैं अल्लाह तरमाते नहीं। जो लोग ये चाहते हैं कि अहले ईमान बेहाई आम हो जाए वो सुन लें कि उनके लिए दर्दनाक अजाप अल्लाह ताला ने तैयार कर रखा है उन्हें माफी नहीं मिलेगी और अहले ईमान का अल्लाह ताला, ताला ने वस्त ब फरमाया पुराने करीब में वो ये है कि वजी फरूज हो ईमान वालों के जहां दीगर और साफ हैं, वो एक वस्फ उनका ये है कि वो अपनी हिफाजत करने वाले वलहा वो वो मर्द जो अपनी किस्मतों की हिफाजत करते हैं वो औरतें जो अपनी हिफाजत करती हैं आदमा जनन करे उनके लिए अल्लाह ने रखा है मोहतरम मुशर मक्का ने कुछ चीजें खुद ब खुद अपनी सोच से अपनी मर्जी से हलाल की हुई थी और कुछ हराम की हुई थी बहुत सारी हलाल चीजें उन्होंने उन्होंने हराम समझा हुआ था और जो हराम चीजें थी उनको वो खुशी से करते थे अल्लाह तला ने अनाम में उनसे मुखातिब होकर फरमाया कि किसने अल्लाह की जीनत को और पाकिदा रिस को हराम किया हराम किया है तुम्हारे लिए कहां से तुमने ये बात निकाली कि ये जानवर जो है इसे मर्द खा सकता है औरत नहीं खा सकती औरत खा सकती है मर्द नहीं खा सकते लेकिन जो अल्लाह ने हराम किया है उसकी तुम फिक्र नहीं करते लिहाजा मेरे हबीब इन्हें कह देंश मा जहा अगर अल्लाह ने हराम किया है तो वो उस फाशी को हराम किया है जो खुल के हो जाहरी तौर पे हो या और शक्ल में हो ताला ने को और ये जो नमाज जो हम पढ़ने जा रहे हैं जो इबादत हम सुबह शाम करते हैं अल्लाह तवयद पुरानी करीब में बयान फरमाए और उनमें से एक ये है कि सलाता तनहा नमाज कि बेशुमार फायदे हैं लेकिन दो उनमें से वो है जो अल्लाह ने पुराने क़रीम में जिक्र फरमाए इन ये जो नमाज पढ़ेगा ये नमाज उसे बेहयाई से रोकेगी और बुराई से रोकेगी ऐसा नमाजी इंसान जो भी होगा दिया गुजरा नमाजी भी हम जैसा वो बुराई से कम से कम बचेगा और उसे बुराई से और फाहशाह से जरूर नफरत होगी नबी करीम वसल्लम कितने बाहया थे में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमायाबी सवार दो बच्ची जो होती है उससे भी ज्यादा बाहया इंसान थे रसोल इतनी आप हया किया करते थे और यही वजह है कि आप सल्ला ने एक हदीस में भी यूं इशाद फरमाया कि इन अल्लाह हई उन सतीर उन युबल हया अल्लाह ताला भी इंतहाई बाहया है अल्लाह पर्दा रखने वाले हैं और अल्लाह ती हया को पसंद फरमाते हैं लिहाजा ईमान वालो फैज तसल आहद वतर जब तुम में से कोई उसर करने भी जाए तो उस वक्त भी वो कोशिश करे कि सतर ज्यादा से ज्यादा उसका छुपा हुआ होना चाहिए ने लिखा कि बैठ कर गुसल करना ये ज्यादा अफजल है कि उसमें सतर का जो है वो हया है उसमें छुप जाता है सतर सामी ने मोहतरम शैतान के बारे में अल्लाह ने फरमाया अशैतान याहिदो को फ़खरा वरुकम बिलफाशाह शैतान का काम क्या होगा शैतानी एजेंडों का काम क्या होगा शैतान के लश्करों का काम क्या होगा या मरुकुम बिलफाश वो यादों को मुल अल्लाह की राह में खर्च करने से तुम्हें डराएंगे तुम्हें कहेंगे फकीर हो जाओगे अगर राय खुदा में खर्च करोगे तो फकर से डराएंगे। लेकिन दीगर कामों में खर्च करना उसे कभी टेंशन नहीं होगी उन्हें कि हमारा माल खत्म होगा लेकिन राय खुदा की बात आएगी तो फकर आड़े आ जाएगा और दूसरी चीज फरमाएगी या मरुबूम बिल्फा शैतान तुम्हें बेहयाई की तरफ रागब करेगा नबी करीम सल्म ने फरमाया दीन इन खुलों कर हर दीन का एक इम्तियाजी वस्त हुआ करता है और वह खुलो कुल इस्लाम अलहयाओ इस्लाम का बुनियादी वस्त वो हया है फर्मा अलहयाओ खैर उनकुल्लू हया में खैर ही खैर है एक जगह फरमाया अल हयाति अल्ला खैर जो हया करेगा उसको खैर ही खैर मिलेगी नबी करीम सलम ने यह भी इर्शाद फरमाया कि ईमान के सत्तर से ज्यादा शोबे हैं और वाल हया उतम ईमान और हया भी ईमान का एक अहम शोबा है एक मौके पे ने लोगों से पूछा अपने साहबा से पूछा कभी कभी हजूर सवाल किया करते थे साहबा से उनकी सोच को जानने के लिए और बेहतर जवाब उन्हें उन तक पहुंचाने के लिए उनका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करने के लिए तो आप देखें आप वसल्लम ने पूछा के बल्कि साहबा से पहले फरमाया कि मिन अल्लाह से हया करो जैसे हया करने का हक है तो साहबा कहते हैं कि हमने कहा नहीमदुल्लाह के रसूल वसल्लम हम अल्लाह से हया करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमें हया थी अल्लाह तो आपने फरमाया नहीं इस तरह नहीं फरमाया की बात यह है कि हया अल्लाह से करने का मतलब क्या है अल्लाह से हया का मतलब यह है कि तुम अपने दिमाग की हिफाजत करो और इस दिमाग में आने वाले ख्याल उनकी भी हिफाजत करो और जो बल बताना वमावा, और जो पेट है तुम्हारा इसके हवाले से जो इसमें तुम डाल रहे हो उसके मुतालिक अल्लाह से हया करो कि तुम इसमें हया हराम का रुकमा डाल रहे हो या हलाल का रुकमा डाल रहे हो इस सोच की हिफाजत करना कि ये तुम्हारी सोच क्या सोच रही है जैसे ये सोचती है वैसे इंसान के जो बदन होता है वो अमल करना शुरू कर देता है जो गाइड्स हैं वो तो अंदर बैठे हुए हैं तो इंसान सबसे पहले किस के बारे में सोचता है माइंड बनाता है फिर वो कदम उठाता है लिहाजा अच्छा सोचना हकीकत में अल्लाह से हया करना है और फरमाया कि ये भी हया है अल्लाह से कि तुम मौत को याद करो और मौत के बाद की सख्तियों को याद करो और फिर फरमाया कि वमन अराद जो आखिरत को चाहेगा आखिरत की कामयाबी की का वो उम्मीदवार होगा और दुनिया की जीनत को जो इशराफ में आती है या तरजीर में आती है उसे तक तर्क, तर्क करेगा फमन फाला जिसने ये काम कर लिए फमिन तो उसने अल्लाह से हया कर यानी इस हदीस को अगर हम देखें तो इसने हमारी तमाम जो अफाल हैं, जो हमारे एक्शन है उनको हया के अंदर लाया हुआ है कि हया सिर्फ ये नहीं है कि कोई सामने आए तो हम नजरे नीचे करें बल्कि अपनी कमाई का एहतना यह भी हया है अपनी आखिरत को याद रखना यह भी हया है और अपने ख्याल की हिफाजत करना यह भी हया है। एक ने मोहतरम एक अजीज ने फरमाया कि नाम में से और नबियों की बातों में से जो बातें लोगों के पास आज महफूज हैं उनमें से एक बात वो ये है कि इजाफा कल हया फलमाशी का जब तुम्हारी हया मर जाए तो फिर तुम जो चाहे करो नहीं हया मर गई हया खत्म हो गई आपके अंदर से जो हमारे यहां कहते हैं शर्म है, खत्म हो गई फिर आप जो मर्जी करें बेशर्मी वाले काम करें बेहयाई वाले काम करें आपको कभी एहसास भी नहीं होगा कि आप क्या कर रहे हैं आप देखिए दुनिया उसको भी डिफेंड करती है हम तो अच्छा काम कर रहे हैं हम लोगों को हंसा रहे हैं हम लोगों के लिए इंटरटेनमेंट के सामान पैदा करते हैं तो अच्छा ही तो कर रहे हैं हम लोगों को हंसाना भी तो एक इबादत है इस तरह की दलीलें आप सुनेंगे अल्लाह तारा में समझ फर्मा और सहाबियात के अंदर हया कितना था अजवाज मतहारा कितनी बाहिया थी नेक साले मोमिन औरतें और याद रखें हर जमाने के अंदर जिस तरह हक और बातिल का टकराव रहा है हर दौर में इसी तरह हया का और बेहयाई का तकबुल रहा है हक और बातिल का ये उसकी शाखें हैं आगे ना हक की शाखें हया की शक्ल में है हक की शाखें सच्चाई की शक्ल में है हक की शाखें आबादात की शक्ल में है और गुनाह की शाखें कुफर की शाखें बेहयाई की शक्ल में है गुनाहों की शक्ल में है उसके भी आगे कई कई जो तो शाखें। है शाखें हैं हजरत रजी अल्लाह तुम फरमाते हैं कि उन्होंने एक दफा हज़रत अबी रिवा रजी रहा के आगे एक जन्नती औरत का जिक्र फरमाया ये जो तो मुसलमान औरत थी सहाबिया थी इन्हें मिर्गी के दौरे पड़ते थे तो एक दफा वसल्लम के पास तशरीफ लाई तो आप सल्ला फरमाया कि दो चीजें आपके सामने हैं। या तो मुझसे दुआ करवा लो अल्लाह तुम्हारी इस बीमारी को ठीक कर देगा दु� या ये है कि तुम सबर करो इस बीमारी पे अल्लाह ताला तुम्हें इसके बदले में अजर दे अब दो इंतखाब जो चीज आप चाहेंगी तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मैं सबर करूंगी अगर मुझे जन्नत मिलनी है इसके बदले में तो मैं सब्र करूंगी लेकिन मेरी एक परेशानी है और वो ये है कि जब मुझे दौरा पड़ता है तो मेरा सतर खुल जाता है मेरा दुपट्टा उतर जाता है उसके लिए दुआ फरमाएं तो आप सल्लाम ने उनके लिए दुआ फरमाई तो उनका सतर छुपा रहता था अब देखिए इस खातून को बीमारी की हालत में जो चीज उन्होंने डिमांड की वो क्या थी कि मेरे लिए ये दुआ कर दें ठीक मैं हूं ना हूं लेकिन ये दुआ करें कि बीमारी में भी मेरा सतर ना खुल एक खातून आई उनके बेटे शहीद हो गए थे किसी गजबे में बापरदा होकर वो मालूमात लेने पहुंची रसूलम के पास तो रास्ते में एक आदमी उन्होंने देखा ये बापरदा खातून है और इसके बेटे की शहादत हुई है और यह और तो तो खातून है कि ये बड़ी पावकार तरीके से आ रही है और बापरदा तो उसने ताजुब में पूछा कि आपका बेटा शहीद हो गया और आप इस हालत में तो उन्होंने जो जवाब दिया था वो आप जर से लिखने के काबिल है उन्होंने कहा था कि मैंने अपना बेटा खोया है मैंने हया तो नहीं खोया और यकीन करें हर दौर में अल्लाह ताला औरतों को जिंदा रखता है अभी हिंदुस्तान में जिस बच्ची ने हिंदू बनी है और सारे घेरे हुए उसको नारे लगा रहे हैं उसके हिजाब के खिलाफ और उस बच्ची की एक आवाज थी अल्लाह अकबर का जालमो तुम्हारा कानून नहीं चलेगा हम बाहर हैं हम अपने दुपट्टे ऐसे नहीं खो हम सब कुछ कर सकती हैं लेकिन इस पे सौदेबाजी नहीं हो सकती हिजाब हमारी हिफाजत है उसने मुसलमान औरतों के अंदर एक जज्बा जो है वो पैदा कर दिया कि हया और हिजाब क्या चीज है क्या ये सिर्फ हमारा कल्चर है ये हमारे, हमारा दीन है ये हमारा कल्चर नहीं हमारा दीन है ये अल्लाह का हुक्म है अल्लाह ताला ने अपने हबीब से फरमाया कि अपनी बीवियों से हालांकि उम्मत की माए हैं तस्वूर भी नहीं को कर सकता उनके बारे में कि वो पटरी से उतर जाए लेकिन अल्लाह तला ने फिर भी अपने हबीब फरमाया कि अपनी बीवियों से कह दें युद्ध नीना हिन्ना मिल बीबे हिन्ना कि वो अपने जब बाहर निकला करें तो अपने चेहरों के ऊपर अपने जिसम के ऊपर बड़ी चादरें डाल दिया करें तो लो बेकुमो बेहन इससे तुम्हारे दिल पाकिजा रहेंगे और अल्लाह चाहता है कि अल्लाह के पैम्बर की औरतें वो इस हालत में रहें कि कभी उनके ऊपर कोई दाग धब्बा न लगे उनका किरदार ऐसा मिसाली हो कि लोग उसको अपने लिए आइडियल समझे तो मुझे और आपको मुहासमा करना होगा हमारे ताजुब होता है जब मुसलमान अपने आप को कहलाने वाली बजाहिर हकीकत तो अल्लाह जानता है कि उन्होंने भी निकल के सड़कों पर यहां पर गुजशत सालों में भी जी हमें आजादी चाहिए अल्लाह से चाहिए आजादी अल्लाह के रसूल से चाहिए आजादी और नाउज बिल्ला यहाँ तक कि हमें अपने बाप से आजादी चाहिए ला ला क्या है असल में ये बेहयाई के दिलदादा और वो लोग हैं जिनके बारे में अल्लाह फरमाता है कि यो हिब्बू अज़ाबुन आजाबी ऐसे लोगों से बचना है ऐसी सोच से बचना है ये हिजाब और ये पर्दा ये हमारी पहचान है ये हमारे नबी वसल्लम हमें वो एक इम्तियाजी वस्त दे कर गए हमने इसकी हिफाजत कर है इस दुपट्टे को फैशन बना के नहीं लटकाना इसको अपनी इसमत की हिफाजत का गार्ड समझना है इसको ये हमारे हमारा बॉडी गार्ड बाड़ है ये ये हिजाब सामी मोहतरम अल्लाह हमें दीन की समझता फरमाए हया अल्लाह हमारे अंदर पैदा फरमाए और ये एक और बात कि जब हम हया का जिक्र करते हैं तो आमतौर पर हमारे जहन में आता है कि बस औरतों को ही हया का हुक्म दिया गया है और नहीं पर्दा करें और इस बात पर लोग हमें ब्लेम भी करते हैं बाजा चूंकि हम उसको वजात नहीं करते हया का सिर्फ़ औरतों के लिए नहीं है मर्दों को भी अल्लाह तक हया का हुक्म दिया और अभी हमने हदीज पढ़ी अल्लाह के हबीब सल्लम मर्दों को मुखातफ करके फरमाते हैं कि अल्लाह से हया करो जैसे हया करने का हक है और हम सुरह नूर का मताल करें अगर ने वहाँ पे सबसे पहले मर्दों से मुखातिब होके फरमाया कि कुल लिल मुमिनीन या गुजोम अबसारे हैं मेरे हबीब आप इन मोमिनों से कहते हैं मोमिन मर्दों से अपनी नजरों को नीचे रखा करें फिर उसके बाद अगली आयत में फरमाया कुल लिल मीनाती गुज न मिन अबसारे हैं अब आप, आप मोमिन औरतों से भी कह दें वो भी अपनी हया अपनी नजरों को नीचे रखा करें मर्दों को भी हया और इस, इस आंख के अंदर हया पैदा करना खा इन में फरमाते भी जानता है और जो तुम्हारे दिलों में बेहियाई या किसी भी गुना के मुतालिक हैं तुम्हारे इरादों में अल्लाह सब कुछ जानता है आंखों की ख्यानत क्या है कि हम तन्हाई में बैठे तो हम बेहयाई को देखें हम तन्हाई में बैठे बेहयाई का प्रचार करें हम बेहयाई के कामों को आगे शेयर करें स्टेटस लगाए और वगैरह वगैरह अल्लाह तुम्हारी आंखों की ख्यान को भी जानता है इसलिए आज के दौर में जहां हमारे लिए बहुत सारे फितने खड़े हैं जो हमारे दाएं बाएं से खेच रहे हैं हमारे नस्लों को हमारे हमें हमें उनसे बचना है उनका इतरा करना है अपने बच्चों को अपने औलाद को आने वाली नस्लों को बताना है कि हया क्या है और हमने कैसे बेहयाई से बचना है कैसे बेहयाई का सदेबाप करना है कैसे हमने अपने घर के माहौल में हया को जिंदा करना है अल्लाह ताला हम सबको जो कुछ कहा सुना अमल की तोफी कता फरमाए